मम्मी चलो आज सोयाबीन से कुछ नई रेसिपी बनाते हैं। सोया स्टिक बनाओ, वो भी चाइनीज स्टाइल में। ठीक है। सिल्की कुर्ती है जो तू पहन के आज निकली है, हल्की सी तू मुड़ती है, घूम जाए मार्केट छोड़िए, नजर ना लग जाए जानू, हॉट ये घबराए सानू, नजर ना लग जाए